जो चोर आज मेरी गाड़ी को चोरी करके ले गया है, आज तो मैं उसका पापड़े और लापड़े दोनों बनाऊंगा। चलो आओ दोस्तों, देखते हैं कौन सी गाड़ी आपको चोरी की लगती है। यही गाड़ी चोरी की है, लेकिन इसका पापड़े और लापड़े बनाने से पहले इसको छपटा करके पापड़ बना दिया।